चैनल को सब्सक्राइब करो पहले। हाँ जल्दी करो, मुझे पता है कि आप लोग नहीं करते हो, वीडियो देखते हो लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते। ये लाल कलर का बटन नहीं, इसे दबाओ, जल्दी दबाओ, जल्दी दबाओ, फिर मैं शुरू करूँ। दबा दो जल्दी, दबा दिया, घंटी। हम लेके आ गए हैं एक नया गैजेट छोटा सा, इसका नाम है टर्बो व्हिसल और ये आती है आपके एग्जॉस्ट साउंड को तेज करने के काम। और इसको हम ट्राई करेंगे अभी अपने एग्जॉस्ट में लगाने के बाद कि कैसे होगी। गाइस लगती कैसे है, इधर देखिए, ये हमारा एग्जॉस्ट है, इसके अंदर लगेगी यहाँ से, ये दो नट होते हैं, इसको अंदर डालने के बाद ऐसे डालने के बाद ये यहाँ पे फिट होती है। लेकिन ये इसका मुंह थोड़ा छोटा है गाइस, इसलिए ये इसमें नहीं आएगी। फिर हम इसको ऐसे ही ट्राई करेंगे, ऐसे लगा के कि इसकी गाइस अब इसको लगा के हम देखते हैं अपने एग्जॉस्ट में कि